बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम आपको कंप्यूटराइज नंबर प्लेट बनाने वाली मशीन दिखाने जा रहे हैं। तो दोस्तों, अपना नाम, नंबर प्लेट वगैरह कंप्यूटर पर सेटअप कर लें। कंप्यूटर पर सेटअप करने के बाद हम आपको दिखाते हैं मशीन। तो ये है जनाब कंप्यूटर पर हमने सेटअप कर लिया और हम चलते हैं अपनी मशीन की तरफ। ये देखें, ये है जनाब मशीन को ऑन करेंगे तो ये देख सकते हैं आप, इसके ऊपर स्टिकर लगाएंगे। स्टिकर पेपर लगेगा। पेपर लगाने के बाद उसके ऊपर प्रिंटिंग होगी, लिखा जाएगा। तो ये मुख्तलिफ कलर के पेपर पड़े हुए हैं यहाँ पर, देख सकते हैं आप। मुख्तलिफ किस्म के पेपर पड़े हुए हैं। ये हमने पेपर डाल दिया है। तो इसके ऊपर लिखाई शुरू हो जाएगी अभी। ये देखें जनाब, लिखाई शुरू हो गई है। तो मशीन ने अपना काम करना शुरू कर दिया है। ये इसके बटन है। तो ये कप वगैरह पर प्रिंटिंग करने की मशीन है। प्रिंटिंग करें, नाम लिखें कंपनी का। तो ये देखें जी, लिखाई शुरू हो गई है। नंबर वगैरह लिखा जा रहा है इसके ऊपर। आज ही हमने अपने मोटरसाइकिल पर नंबर ओपन करवाया और नंबर प्लेट बनवा रहे हैं। तो जो सरकारी नंबर प्लेट है वो तकरीबन 1 महीने बाद आएगी। तो फ़िलहाल हम कंप्यूटराइज लगा रहे हैं। इसके ऊपर, इस पेपर पर हम अपना नाम लिखेंगे खूबसूरत कर। ये जनाब लिखा जा रहा है। देखें, वीडियो को पूरा देखें, मुकम्मल देखें।
तो ये हमारी फ्रंट वाली नंबर प्लेट है। तो यहाँ से हम उठाएंगे, इस पर लगा देंगे स्टिकर। बहुत ही ज़बरदस्त और खूबसूरत हमारी नंबर प्लेट तैयार हो गई हैं। AAW 2215। ये देखें जनाब। तो आप लोगों को हमारी वीडियो कैसी लगी? अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर दें, कमेंट करें। शुक्रिया। तो जनाब ये था नंबर प्लेट बनाने का तरीका, जो कि हम तफसीलन आपको नहीं बता सके लेकिन दिखा सकें। ये देखें जनाब, कितना प्यारा और खूबसूरत लग रहा है। यह हमारा नाम लिखा हुआ है। तो बैक पर लगा कर आपको दिखाते हैं। ये देखें जनाब, बैक पर लग गया है। ये नंबर। तो इसके साथ ही हमारी वीडियो ख़त्म हुई। अल्लाह हाफिज़। अगली मिलते हैं अगली वीडियो में।